हिरन ही है। हाँ ये देखिए, ये रहा हिरन। तो और ये अपनी सेवई बन चुकी है। हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आप लोग का मेरी एक और नई कैंपिंग वीडियो में। मैं जाने लग गया कैंपिंग के लिए। तो आज के अपनी कैंपिंग की लोकेशन रहने वाली है ये, और जहाँ पर कोई चेयर लगी है इसी के आसपास करूँगा टेंट पिच, और आपको दिखाता हूँ यहाँ का भी लोकेशन का, कैंपिंग वाली लोकेशन का। ये इसका बैकग्राउंड बैक साइड का व्यू। इस साइड में पूरे चीड़ के पेड़ हैं, और इसके सामने साइड में देवदार के पेड़ हैं, इसके पार साइड। अब ये शाम के समय में पेड़ों में धूप पड़ी है तो क्या ही प्यारे लग रहे हैं पेड़। तो अभी यहाँ पर तो कर देते हैं टेंट पिच। अभी यहाँ पर तो हमारे आगे थे गांव के बच्चे लोग, अब थोड़ी देर इनसे मिलते हैं। आ जा यार, ए हीरा भाई। और ये है आगे वाले हीरा।
अभी थोड़ी देर में होने वाली है शाम और अब हम बना लेते हैं चाय और फिर उसके बाद जला देंगे आग। और आज भी मैं कर रहा हूँ सोलो कैंपिंग। और वैसे होता है सोलो कैंपिंग में मेरे को पता नहीं मतलब ऐसा क्या सीन है कि कोई ना कोई जानवर आ ही जाता है। और ये तो फिर आज देखते हैं कि सोलो कैंपिंग में कौन सा जानवर देखने को मिलता है। और आप लोगों ने मेरी जितनी भी वीडियो देखी होंगी अधिकतर मतलब उनमें कोई ना कोई आपको जानवर सोलो कैंपिंग में देखने को ही मिला होगा। आप लोगों ने मेरी पुरानी वीडियो देखी होंगी, उनमें मतलब सुअर भी, तेंदुआ भी, भालू भी आ गया एक दिन। तो अभी आज देखते हैं आज अपने को कौन से जानवर देखने को मिलते हैं। और ये अपना है रेडियो। चाय भी मिल जाती है। रेडियो है, इस पर ज़्यादा यूज नहीं कर सकते वीडियो में क्योंकि यूट्यूब दे देगा तुम कॉपीराइट। और ये अपनी चाय बन जाती है। अब इसमें बस एक दो और आ जाए माल। और ये आ गया सामने में हिरन, ऊपर कोई देख रहा है। ये देखिए देखिए ये हिरन ही है। हाँ वैसे एक बात तो है मतलब मेरे को कोई ना कोई जानवर तो मैं भी आपको बोल ही रहा था कि सोलो कैंपिंग में देखने को मिलते हैं। ये देखिए ये रहा हिरन। ये मतलब ना हिरन का बच्चा है ये। वो देखो। हाँ ये हिरन है। ये वहाँ को गया। तो अभी मैं जैसे चाय पी और मैं बैक साइड पे इस साइड में खड़ा था हिरन। भाई साहब अभी मैं आपको चाय पीते हुए बोल रहा था कि मैं जब भी सोलो कैंपिंग आता हूँ कोई ना कोई जानवर तो मेरे को देखने को मिल ही आते हैं करके। आज तो चलो कोई नहीं, हिरन का बच्चा है वो तो इंसानों पे अटैक भी नहीं करते हिरन तो। लेकिन तेंदुआ हो गया और मतलब जैसे भालू हो गया। भाई साहब उस दिन की भी क्या हुई कैंपिंग। शाम को सुअर और फिर उसके मतलब थोड़ी देर बाद दिख गया भालू। और अब जब रात में दिखा मेरे को तेंदुआ, अपन ने सामान पैक, उसके बाद में फिर सीधे चले गया घर को। भैया जान है तो जान है ना। और ये अभी चाय पीते हुए मैं आप लोग को बोल रहा था ना, मैं जब भी सोलो कैंपिंग आता मेरे को कोई ना कोई जानवर देखने को ही मिलता है। तो अभी पूरी हो चुकी है शाम
थोड़ी देर बाद हो जाएगा अंधेरा, मतलब आधे घंटे के बाद। तो मेरे को जलानी पड़ेगी आग, क्योंकि आग ही मेन इम्पोर्टेंट है, वही है अपना औजार। अगर अपने टेंट के पास में रहेगी आग तो फिर जंगली जानवर आसपास नहीं आ पाएंगे कम से कम 50 मीटर तक। भाई साहब उस दिन की जो कैंपिंग में आए थे ना, उस दिन से, और ये वाले भी लोकेशन वही है, सेम है। यहाँ वाले एरिया में भी पूरे वही आपको मिलेंगे, तेंदुआ तो है ही इधर। अभी ये क्योंकि क्या पता थोड़ी देर में अंधेरा हो जाएगा, कौन सा जानवर आ जाए। और एक इधर आसपास से आ रही कोयल की आवाज। और वैसे भी शाम शाम को जंगलों में कोयल की आवाज तो सुनने को मिली जाती है, आप लोग भी सुनिए। गया था थोड़ी देर लाइव, और अपने साथ मंजू भाई और पंकज भाई जी जुड़े, और मतलब दो चार चार बंदे और जुड़े थे ऊपर लेकिन उन लोगों ने ज़्यादा चैट नहीं की। तो अभी हो चुकी है पूरी रात, तो अब बनाते हैं कुछ खाने के लिए। तो अभी मैं बना लोगों देता हूँ वो कुछ पकाने के लिए। और अभी हो चुकी है पूरी रात, अभी कब पता है थोड़ी देर लाइव आया था, और फिर थोड़ी देर अज्जू भाई का कॉल भी आ गया था। उसी बीच में कब 8:30 बज गए करके मैं मालूम ही नहीं पड़ा। एक तो क्या है ना, मतलब बार बार इधर उधर भी वो करना पड़ता है, देखना पड़ता है कहीं कोई जानवर वानवर तो नहीं आ रहा करके। और आज ये अपने खाने में बनेंगे सेवई, और क्योंकि मैं खाना तो घर पे खाऊंगा, अभी जाऊंगा मैं 9:30 के आसपास। तो अभी खाने के लिए हल्का फुल्का बना देते हैं सेवई, और सेवई भी बनाऊंगा बिना ऑयल वाली, हल्की फुल्की सेक के ब्राउन करके। अब आज अगर वो आ जाएगा तो तेंदुआ हेंदुआ और या फिर भालू। अभी तक तो खैर नहीं आए, खैर खाली शाम को ही वो दिख गया था हिरन, उसके बाद तो कोई नहीं वो दिखा। अभी क्या पता अभी आ जाएगा थोड़ी देर में। और
और तो अभी अपनी सेवई हो चुकी है ब्राउन। अब इसमें मैं डालता हूँ दूध। तो अभी सेवई बन जाएगी 4-5 मिनट में। मैं तब तक एक बार टॉर्च लगा के पूरे एरिया को एक बार देख के आता हूँ। कोई ना वो मतलब ना जानवर तो नहीं है वो करके। क्योंकि जंगल का एरिया है, कभी भी कोई भी जानवर आ सकता है। एक बार रेकी करनी बहुत जरूरी है। तो अभी जाता हूँ, एक तो पूरा अंधेरा अंधेरा हो चुका है। एक बार जाता हूँ, देखता हूँ कोई जानवर वानवर तो नहीं है करके। क्योंकि रात का समय है, रेकी करनी भी जरूरी है। आज तो खैर उतनी मतलब ना हलचल भी नहीं हो रही है। और ये रहा अपना टेंट का सनसेट। सब क्या ही अंधेरा हो रखा है। हाँ, तो अभी देख के आया, कोई ऐसी हलचल भी नहीं हो रही थी और कोई ना ही कोई आसपास। अभी तो जानवर नहीं आ रखा फिलहाल, तो क्या पता अभी। और एक अपनी साइड में सेवई बल रही है, सामने में जल रही है आग, उसका धुआं आ रहा है पूरे मुंह की साइड को। और आज क्या है कि खाने में सेवई बना रहा हूँ और खाना घर जाके खाऊंगा। एक तो ज़्यादा भूख भी नहीं है अभी, और नहीं तो आज मैं और कुछ अलग आइटम भी लेके आया था, पर अभी बनाने का प्लान हो गया चेंज मेरा। आग हो तो अगर कोई भी जानवर 50 मीटर की दूरी तक तो नहीं आएगा। अगर तो भैया ये बनने लग गई सेवई। बस अब ये होने लग गई बॉईल। अभी ये 5-7 मिनट में बन जाती है। वैसे 2-3 मिनट और बॉईल करनी पड़ेगी। तो और ये अपनी सेवई बन चुकी है। बस अब इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ वो दूंगा स्टीम होने के लिए। और अपनी ये जल रही है सामने में आग। ऐसा अब अगर ऐसे ही आग रात भर जले रही है तो कोई भी जानवर भी नहीं आ पाए और आराम से कोई भी कैंपिंग कर सकता है नाइट में। एक एक ना इसके मतलब बैक साइड से हल्की हल्की ना हलचल हो रही है। क्या पता सुअर हो या फिर हिरन हो। अभी पहले खा लेता है सेवई, उसके बाद देखता हूँ। एक तो जंगल का एरिया है ना, हल्की सी भी हलचल होती है तो थोड़ा माइंड में मतलब कुछ अलग ही सोच रहती है। तो अभी मैंने सेवई तो खा ली है और एक बार देख के आता हूँ पीछे को। आज मतलब खाली हिरन ही हिरन दिखा। और एक तो पीछे साइड से हल्की हल्की हलचल हो रही थी, कोई लग रहा था कोई जानवर है करके। और मेरे ख्याल से वही होगा, हिरन ही होगा या सूअर ही होंगे, क्योंकि सूअर यहाँ बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। और तो कुछ भी जानवर हो चलेगा, लेकिन भालू और तेंदुआ नहीं होने चाहिए भाई साहब। उस दिन की कैंपिंग में देखे भालू तेंदुए,
और ये वाला भी एरिया वही है जो देखे थे मैंने, वो बालू और वो तेंदुए यहीं पर को देखे थे, इससे थोड़ा सा आगे। और जो कैंपिंग की थी यहीं इस साइड में ही की थी। तो अभी एक बार मैं और टॉर्च लगा के देख के आता हूँ कोई जानवर है तो नहीं, फिर उसके बाद करता हूँ थोड़ी देर टेंट के अंदर आराम। और ये अपनी थोड़ी बहुत आग भी होगी कम, इसमें थोड़ी बहुत लकड़ियाँ और डालता हूँ। एक बार इधर को दिखाता हूँ हलचल काहे की होती है, और एक आवाज़ पता नहीं काहे की आती है। अगर किसी को मालूम है तो कमेंट में बताना, भी आप लोग भी सुनना। अब ये देखो, ये पता नहीं आवाज़ ना, ये मतलब जब भी मैं इस साइड में कैंपिंग के लिए आता हूँ तो ये आवाज़ आती है। एक बार इस साइड को वो देखता हूँ। हाँ, जानवर तो कोई नहीं है, एक ये आवाज़ आ रही है, पता नहीं कहाँ से आ रही है। ये देखो, ये बार बार आवाज़ आती है ये वाली। है तो खैर क्या बोलते हैं ना, कोई भी जानवर नहीं है। खैर, तो अभी मैं आ गया अंदर टेंट के अंदर। अब थोड़ी देर टेंट के अंदर बैठता हूँ, थोड़ी देर आराम करता हूँ। एक ये पता नहीं आवाज़ क्यों आती है, अभी इससे पिछली कैंपिंग में भी आई थी। वो देखना, अगर आप लोग को किसी को मालूम है तो एक बार कमेंट करके जरूर बताना। देखो, ये आज तो फिर भी सही आवाज़ आ रही, लेकिन उस दिन बड़ी अजीब ही आवाज़ आ रही थी। तो अभी मैं थोड़ी देर और अंदर करता हूँ आराम, और फिर उसके बाद में सामान करता हूँ पैक को। आई होप कि आप लोगों ने भी वीडियो को एंजॉय किया होगा। और ये आप लोग को कमेंट करके ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी लगी, और अगली वीडियो कौन सी बनाऊँ, सोलो बनाऊँ या ग्रुप बनाऊँ, या फिर मैं तो सोच रहा था जंगल में कुछ अंडरग्राउंड शेल्टर या वैसा शेल्टर वो बना के कैंपिंग करूँ, मतलब 24 घंटे या 1 नाइट। तो अभी टाइम भी हो ही चुका है, 9 बज चुका है, और अब घर जाके खाना भी खाऊंगा। खाना तो यहाँ खाली मैंने हल्का सा सेवई बनाया था। तो अभी आप लोगों से मिलते हैं अगली वीडियो में।